मैंने 2500 रुपीज स्पेंड किए हैं इस HP हेडफोन पे। प्रोडक्ट का नाम है HP H300। ये क्रोमा से मिले एंड रिसेंटली लॉन्च हेडफोन है जो आपको ANC प्रोवाइड करते हैं। नाउ इंटरेस्टिंग थिंग ये है 2500 में HP जैसे ब्रांड से ANC उम्मीद करना किस टाइप का एक्सपीरियंस रहेगा एंड क्या ये आप लोग को लेने चाहिए, प्रेफर करने चाहिए या फिर नहीं। तो भाई चलिए शुरुआत कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक बेसिक पैकिंग मिलती है, ज्यादा कुछ यहाँ पे नहीं मिलेगा ऑन द प्रोडक्ट बॉक्स। इनसाइड लाइक कोई भी एक्स्ट्रा मटेरियल नहीं है, जस्ट आपको आपके हेडफोन पुल आउट करने अदर पेपर वर्क मिल जाते हैं। एक टाइप से चार्जिंग केबल है, एक ऑक्स केबल यहाँ पे मिल जाएगी 3.5 mm जैक के साथ, और आपके मेन हेडफोन रैप है पूरा प्लास्टिक में। तो जब हमने ये हेडफोन निकाले लाइक वेरी बेसिक लुक दिख रहा था, लाइक सिमिलर है कोई भी हेडफोन आपको इस बजट पे मिलता है। तो ओवरऑल जो मटेरियल यहाँ पे यूज किया HP ने वो पूरा प्लास्टिक है। दोनों ईयर कफ्स पे थोड़ा सा डिजाइन देखने के लिए आपको मिल जाएगा, HP की ब्रांडिंग है दोनों साइड, प्लास्टिक यूज है। हेडरेस्ट सेक्शन काफी कम है, मिनिमल सा हेडरेस्ट सेक्शन है। आपको ईयर कफ्स मिल जाएंगे फोल्डेबल एंड आप उनको रोटेट भी कर सकते हैं। अब जो राइट साइड है यहाँ पे कंप्लीटली बटन से कवर है, जहां पे आपको वॉल्यूम बटन्स, चार्जिंग पोर्ट, 3.5 mm जैक, LED इंडिकेटर एंड एक ऑन एंड ऑफ बटन फॉर ANC ये मिल जाता है। ईयर कप्स जो ना इनका साइज ओवर ईयर के लिए बना हो, बट ये एक्चुअली ऑन ईयर एंड ओवर ईयर के बीच में फोल्ड करते हैं, क्योंकि आप 75% लोग ही इसको प्रॉपरली यूज कर पाएंगे। एटलीस्ट लाइक मेरा जो ईयर साइज है वो है मीडियम में एंड प्रॉपर ईयर कवर नहीं हो रहे, जिसकी वजह से फिजिकल आइसोलेशन जो एक ओवर ईयर हेडफोन डिलीवर कर सकता है ये वो चीज मिस आउट करते हैं। सेकंड चीज आती है कंफर्ट को लेके। प्रॉपर ओवर ईयर ना होने की वजह से कंफर्ट लेवल भी आपको टॉप क्वालिटी नहीं मिलता, बट या सॉफ्ट एयर कुशंस है तो आप इसको कंफर्टेबली यूज कर सकते हैं फॉर कपल ऑफ आवर्स, बट या स्वेटिंग एंड अदर चीज यहाँ पे डेफिनेटली आपको मिलने वाली है। कनेक्टिविटी 5.3 की ब्लूटूथ पेयरिंग आपको मिल जाएगी, सिंगल पेयरिंग रखी है, कोई भी एप्लीकेशन सपोर्ट यहाँ पे नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर म्यूजिक क्वालिटी भी हम बात करते हैं तो यहाँ पे 40 mm के ऑडियो ड्राइवर्स यूज किए गए हैं। अब सिमिलर ड्राइवर साइज आपको मिलता है वही 1000 रुपए से 5000 10,000 रुपए स्पेंड करेंगे। मोस्ट ऑफ द हेडफोन 40 mm ड्राइवर्स ही यूज करते हैं, बट ओवरऑल जो साउंड सिग्नेचर है वो डिपेंड कर रहा है कस्टमाइजेशन एंड प्रोसेसिंग पे कि कितना हेडफोन की ऑडियो में बेटर प्रोसेसिंग की गई है। तो इनका जो ऑडियो सिग्नेचर है वो आपको बैलेंस साइड देखने को मिलेगा, जहां पे आपको एक्सट्रीम कंडीशन बेस नहीं मिलेगा एंड एक्सट्रीम वोकल्स नहीं मिलेंगे। बीच में कहीं इनका ऑडियो सिग्नेचर होल्ड करता है, जहां पे आपको डिसेंट क्वालिटी बेस एंड डिसेंट ऑडियो सिग्नेचर मिल जाएगा। बट इससे बेटर साउंड हेडफोन्स सेम बजट पे आपको मिल जाते हैं, जिसमें बोट के 550 NC हैं। इवन दो अगर आप नथिंग के हेडफोन्स 4 को कंपेयर करते हैं, इनसे बेटर आपको साउंड सिग्नेचर उनका देखने मिल जाता है। सो एवरेज हेडफोन्स हैं। अगर आप ऑडियो सिग्नेचर की बात करते हैं, टच कंट्रोल, बटन कंट्रोल आपको यहाँ पे फिजिकल वाले मिल जाते हैं, जहां पे आप म्यूजिक को प्ले पॉज कर सकते हैं, नेक्स्ट प्रीवियस म्यूजिक पे जा सकते हैं, ANC इनेबल एंड डिसेबल कर सकते हैं। तो वहां पे कुछ भी चेंज नहीं है एंड गेम मोड यहाँ पे आपको नहीं मिलता। आपको गेमिंग करनी है तो वायर्ड हेडफोन ही आप यूज करेंगे, तब जाके आपकी गेमिंग यहाँ पे होगी। बट अगर आप ऑनलाइन कोई कंटेंट ब्राउज कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो वहां पे आपको लेटेंसी बिल्कुल फील नहीं होगी। ऑडियो वीडियो काफी सिंक्रोनाइज्ड है, जो मैंने कपल ऑफ अदर प्लेटफॉर्म पे ट्राई आउट किया। व्हाइल ऑनलाइन वॉचिंग एनीथिंग लेटेंसी बिल्कुल नहीं है। ये एक ANC बेस्ड हेडफोन है। ANC बेस्ड हेडफोन का लाइक लोग एक अलग ही कॉन्सेप्ट के साथ उनको ले रहे हैं, भाई ANC होनी चाहिए। तो यहाँ पे फिजिकल आइसोलेशन का मैंने बता दिया उतना नहीं है एंड ANC जो है ना वो लाइक 10 dB आप हार्डली मान सकते हैं, क्योंकि ANC ऑन एंड ऑफ पे कोई उतना डिफरेंस ये क्रिएट नहीं करता है। तो ये चीज आप लोग नोटिस कीजिए ये हेडफोन परचेज करते टाइम कि इससे बेटर ANC हेडफोन्स आपको दूसरे मिल जाते हैं सेम बजट पे। मैंने ट्राई आउट किया है डिफरेंट कंडीशंस में एंड ANC लेवल यार रियली पैथेटिक है। सो अगर आप ANC के लिए इनको लेने की सोच रहे हैं, आपका प्लान अभी के अभी ड्रॉप कर दो। उसके बाद अगर माइक की मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको डुअल माइक्रोफोन सेटअप मिल जाएगा एंड डुअल माइक्रोफोन होने के बाद भी हमने इसको आउटर कंडीशन में टेस्ट किया, जहां पे हल्का फुल्का नॉइज था, कोई ज्यादा नॉइज फैक्टर इन्वॉल्व नहीं था एंड ये थे कुछ इसके आउटर में कूलिंग रिजल्ट्स। तो जो हेडफोन आप देख रहे हैं ये है HP के H300 हेडफोन एंड यहाँ पे आपको ANC भी मिलता है। डुअल माइक्रोफोन सेटअप है तो कूल क्वालिटी से ज्यादा कोई एक्सपेक्टेशन मत रखना। मेरी भी एक्सपेक्टेशन नहीं उतना ज्यादा। जहाँ पे आउटडोर कंडीशन में आप बात की डेफिनेटली स्ट्रगल करने वाला हूँ, बट ये है इसका आउटडोर में कूलिंग टेस्ट, जहाँ पे मिनिमल नॉइज, ज्यादा कोई एक्सट्रीम नॉइज नहीं है। बट जहाँ पे पब्लिक ज्यादा होगी या फिर पब्लिक प्लेसेस, ट्रांसपोर्ट, ट्रेन, मेट्रो वगैरह, वहाँ पे ये नॉइज को कैंसिल आउट नहीं कर पाएंगे। एटलीस्ट ये इनका इनिशियल एक्सप्रेशन है। सो आई बिलीव आपने ऑडियो कॉलिंग रिजल्ट्स इन हेडफोन्स के चेकआउट कर लिया, किस टाइप का आपको क्वालिटी लगी लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। अगर मैं अपनी वर्डिक्ट दूं भाई ठीक ठाक क्वालिटी ये मेंटेन कर ले रहे हैं, बट
बैटरी बैकअप आपको मिलता है 60 आवर का, विच इज एवरेज अगेन। आपको 100 आवर्स तक बैटरी बैकअप देने वाले हेडफोन्स मिल जाते हैं, बट इन द एंड जो रिजल्ट है आपको पता ही है 30-40 आवर पे ही आके उनके रिजल्ट रुकते हैं, डिपेंडिंग ऑन द यूजेज कंडीशन। एंड कुछ इनका भी यही हाल होने वाला है। 60 आवर क्लेम करने के बावजूद आपको जो बैटरी बैकअप है वो 40 आवर के अराउंड ही मिलेगा अगर आप मैक्स वॉल्यूम पे यूज करते हैं, जो कि आप इन हेडफोन्स को मैक्स वॉल्यूम पे यूज करेंगे, क्योंकि इनका 100% पे वॉल्यूम भी कुछ लोगों के लिए सफिशियंट नहीं होगा। तो लास्ट थिंग, क्या ये लेने चाहिए? नहीं, इनसे बेटर भाई बोट 551 ANC ले लो, या फिर आप जेब्रोनिक्स के ड्यूक प्लस ले लो एटलीस्ट, वो भी थोड़ा सा बेटर है इनसे। तो ये हेडफोन ना तो आपका साउंड क्वालिटी, ना आपका ANC एंड ना आपका गेमिंग, ये तीनों ही जो पर्सपेक्टिव है उनसे ये कहीं भी आपका रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर रहे हैं। सो माई सजेशन इज स्किप दिस हेडफोन, बाय अनदर हेडफोन अंडर दिस बजट। एंड अगर आपको वीडियो चाहिए 2,500-3 हज़ार रुपए के अराउंड जो भी ANC बेस्ड हेडफोन है, सो डेफिनेटली हम आप लोगों के लिए वो वीडियो लेके आएंगे। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार। अंटिल एंड स्टे ट्यून्ड, बाय बाय।